दोस्तों आज की वीडियो मेरे वो दोस्त जिनकी टाइपिंग स्पीड 25 टू 30 के बीच जाकर के वेरी कर रही है, प्लस साथ ही साथ वो पूरे दिन भर बैठ करके टाइपिंग कर रहे हैं, लेकिन फिर भी उनकी स्पीड जो है वो आगे नहीं बढ़ रही है, बिल्कुल ऊपर नहीं जा रही है। उसका क्या कारण है, प्लस साथ ही साथ हम लोग उसको कैसे सॉल्व कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में दोस्तों हम लोग उन्हीं सारी चीजों के बारे में यहाँ चर्चा करने वाले हैं, और साथ में दोस्तों आप लोगों को जो कुछ स्पेशल टिप्स होते हैं टाइपिंग की, वो सारी चीजें आज मैं आप लोगों को यहाँ प्रोवाइड करने वाला हूँ। तो दोस्तों आप लोगों का ज्यादा समय ना लेते हुए मैं प्रणव मिश्रा स्वागत करता हूँ आप सभी का अपने चैनल एग्जाम मंथन पे। दोस्तों आइए चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले सबसे पहले तो जो आप लोगों ने थंबनेल और टाइटल में देखा ट्रिक्स, सबसे पहले ट्रिक्स के बारे में बात कर लें। दोस्तों सबसे पहले तो ये है कि टाइपिंग की अगर बात करें, टाइपिंग में ट्रिक्स बिल्कुल होती ही नहीं है, ठीक है। हाँ नहीं होती हैं। ठीक है, आप लोगों को जितने लोगों को भी खराब लगे आप लोग डिसलाइक कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन जो चीजें सही होगी, जो चीज फैक्ट होगी, वही हम अपने चैनल पे यहाँ बताएंगे, ठीक है। आप लोगों को कोई चीज हम गलत यहाँ नहीं बताने वाले, क्योंकि दोस्तों मैंने भी देखा है यूट्यूब पे बहुत ढेर सारे ऐसे वीडियोस है जिन पे लिखा गया है कि 15 दिनों में टाइपिंग सीखे। 15 दिनों में टाइपिंग सीखे ये बिल्कुल पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि आज तक मैं खुद इतने सालों से टाइपिंग करता आ रहा हूँ, मुझे अभी तक कोई ऐसी चीज नहीं दिखाई दी जहां पर 15 दिनों में टाइपिंग सिखा करके आप लोगों का एग्जाम क्वालिफाई करा दिया गया हो। वो सब बेवकूफ बनाने का एक तरीका होता है। दोस्तों टाइपिंग एक ऐसा चीज है जो अभ्यास है, जैसे जो एक कला एक तरह से इसको कह सके, एक कला होती है। अगर आप लोग इस तरह से पूरी तरह से इसको अभ्यास करते हो तो ही जाके आप लोगों को ये आती है। हाँ, इसके कुछ तरीके होते हैं जो आप लोग गलतियां करते हो, ठीक है। जो उस गलतियों के बारे में अगर आप लोग जान जाओ, जो हम गलत कर रहे हैं, उस चीज को सही करने का तरीका क्या है, अगर आप लोग ये सारी चीजें जान जाते हो तो आप लोग टाइपिंग बहुत इजीली तरीके से कर सकते हो। तो दोस्तों आइए चलिए वो भी सारी चीजें आप लोगों को मैं बताने वाला हूं, क्योंकि दोस्तों असल में क्या हुआ कि मैंने एक वीडियो देखा यूट्यूब पे जिसमें लिखा हुआ था कि 15 दिनों में टाइपिंग सीखें, ठीक है। तो मैंने भी सोचा कि यार आज तक तो मैंने कभी ऐसा देखा नहीं, ये 15 दिनों में कौन सा ऐसा बंदा है जो टाइपिंग सिखा दे रहा है हमको। और फिर वो देखने के बाद हमको ऐसा लगा कि हाँ ये बेवकूफ बनाने का एक तरीका है, ठीक है। 15 दिनों में टाइपिंग बिल्कुल भी नहीं सीखी जा सकती है, ये बिल्कुल गलत चीज है। तो अगर कोई भी अगर इस तरह से अपने दिमाग में बैठा है वो लेकर के कि नहीं हम 15 दिनों में ट्रिक है, हमारे पास ट्रिक से टाइपिंग सीख सकते हैं, तो बिल्कुल पॉसिबल नहीं है। दोस्तों आप अगर मैथ्स की अगर बात करो तो मैथ्स में भी ट्रिक होती है, लेकिन मैथ्स में जो ट्रिक होती है वो ट्रिक आप लोग तभी अप्लाई कर पाओगे जो आप लोगों के मैथ्स के क्वेश्चन होते हैं, जब आप लोग उसका पूरा डिटेल में सोल्यूशन जानते रहोगे तभी आप लोग उस चीज को अप्लाई कर पाओगे। और वो भी जो ट्रिक होती है, ट्रिक क्या होता है, जो 4-5 स्टेप होते हैं किसी क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए, उसको शॉर्ट करके किसी एक छोटे स्टेप में बना दिया गया, बस वही आप लोगों की ट्रिक है, यही ट्रिक होता है। और टाइपिंग की अगर बात करें तो टाइपिंग एक प्रैक्टिस पे डिपेंड होता है, ये बिल्कुल भी कोई ट्रिक नहीं होता है, ठीक है। फिलहाल इसके कुछ तरीके होते हैं, जो स्पेशल टिप्स की अगर बात करें तो कुछ स्पेशल टिप्स होते हैं, वो सारी चीजें आज मैं आप लोगों को यहाँ देने वाला हूँ। तो सबसे पहले जैसे मेरे पास एक लाइन से कमेंट आए थे कि सर हमको कुछ ट्रिक्स बता दीजिए, कुछ ट्रिक्स बता दीजिए। तो क्या आप लोगों को ट्रिक बताया दोस्तों, यहाँ कोई ट्रिक होती ही नहीं है टाइपिंग की, ठीक है। तो आइए चलिए आप लोगों को टिप्स बता देते हैं। जैसा कि दोस्तों अगर आप लोग टाइपिंग कर रहे हो, जैसे क्या है कि कुछ लोग टाइप कर रहे हो और आप लोगों की स्पीड 25 तक जा रही है, या 25 टू 30 के बीच वालों को मैं स्पेशली ले रहा हूं, क्योंकि जिन लोग टाइपिंग कर लिए है, टाइपिंग सीख लिए हैं, जिन लोगों को अभी तक मैंने पूरा प्रोसेस बताया है, जो चीज वो लोग सीख चुके हैं, उनकी क्या है कि मैक्सिमम 25 तक स्पीड जा रही है, 25 या 25 टू 30 में स्पेशली मैं मान रहा हूँ क्राइटेरिया इसी के बीच, क्योंकि मेरे पास जितने भी क्लाइंट से मैसेजेस आए थे, व्हाट्सएप से जो तमाम मैसेज आए थे, सबका यही था कि सर मेरी स्पीड 25 से लेकर के 30 के बीच में जाकर के वेरी कर रही है, वहां पर जाकर के रुक रही है, उससे आगे नहीं बढ़ रही है। दोस्तों सबसे पहले तो आप ये जान जाओ कि टाइपिंग को कभी सर पे एकदम दिमाग में टेंशन लेकर के नहीं बैठना चाहिए कि हम जो टाइपिंग कर रहे हैं बस हमारी टाइपिंग स्पीड इतनी बढ़ जानी चाहिए। वो चीज अगर आप लोग लेके बैठोगे तो परेशान होगे, ये चीज मैंने आप लोगों को पिछली वीडियो में बता दिया है। और दूसरी चीज, जैसे कुछ लोग गलतियां करते हैं, जैसा मैंने अपने लेक्चर नंबर 1 में बताया है, उसको भी आप लोग देख सकते हो, एक बार वो भी वीडियो आप लोग देख लो, क्योंकि उसमें मैंने आप लोगों को जो सिटिंग पोस्चर है वो सारी चीजें उसमें बता रखी है। और जैसे आज जो मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूं उस चीज पे आप लोग खास तौर से ध्यान दीजिएगा। जैसे क्या है कि जब आप लोग टाइपिंग करते हो तो आप लोग क्या करोगे कि जैसे टाइपिंग आपको कुछ दिन ही रह गया है, अप्रोक्सीमेट आई थिंक, अगर अनुमानता ही बात करें, कोई मेरे पास इसका प्रूफ नहीं है कि आप लोगों का इसी समय टेस्ट होगा, जो आप लोगों का एग्जाम होने वाला है उसी समय होगा। क्या है कि आप लोगों का लगभग अप्रॉक्स अगर बात करें तो 1 मंथ टाइम है, ठीक है। और 1 मंथ में आप लोग अभी टाइपिंग नहीं बना सकते हो, और स्पीड है, और जो अभी टाइम है आप लोगों के पास, स्पीड आप लोगों की आ जाएगी, ठीक है। तो इसके लिए दोस्तों क्या करना है कि आप जब टाइपिंग करने बैठ रहे हो तो आप लोग देख रहे हैं सुबह उठ रहे हो, टाइपिंग बैठ रहे हो अपने कंप्यूटर पे, और पूरा दिन भर बैठे रह जा रहे हो, तो दोस्तों ये काम आप लोगों को बिल्कुल नहीं करना है, क्योंकि टाइपिंग अगर इस तरीके से आप लोग करोगे तो बिल्कुल नहीं आएगी। देखिए जब भी आप लोग टाइपिंग करो तो बीच में अपने आप को उसमें रेस्ट दो। रेस्ट देने का इन द सेंस ये है कि आप लोगों ने कुछ देर प्रैक्टिस की, प्रैक्टिस करने के कुछ देर बाद आप लोग अपने आप को थोड़ी देर रेस्ट दो, मतलब हाफ एन आवर का आप लोग रेस्ट दे सकते हो, या फिर 10 मिनट 15 मिनट, ठीक है। कहने मतलब ये कि अगर आप लोग टाइपिंग कर रहे हो, थोड़ी देर आपने टाइप किया, टाइपिंग करने के बाद उतनी देर का आप लोग गैप ले लो, ठीक है। गैप कुछ देर का आप लोगों ने लिया, वापस से फिर टॉपिक अपनी टाइपिंग पे आए।
सपोज दैट आप लोग हिंदी टाइपिंग कर रहे हो, हिंदी टाइपिंग करते करते आप लोग बोर हो गए, अब फिर आप लोग इंग्लिश टाइपिंग स्टार्ट कर दो, ठीक है। अब कंटिन्यू नहीं करना है, कंटिन्यू की बात मैंने आप लोगों को पहले भी बताई, और ये चीज ज्यादातर लोगों के अंदर देखी जा रही है कि आप बैठ करके उस चीज को कंटिन्यू आप प्रैक्टिस करने लग रहे हो, तो ये चीजें गलत है। आप लोगों को कंटिन्यू बिल्कुल प्रैक्टिस करनी ही नहीं है, ठीक है। और आप लोग इस तरीके से करोगे तो मुझे उम्मीद है कि आप लोगों की टाइपिंग बिल्कुल एकदम इंप्रूव हो जाएगी, ठीक है। तो दोस्तों ये तो हो गया था फिलहाल पॉइंट नंबर 1। पॉइंट नंबर 1 जो आप लोगों का टिप्स था उसके बारे में मैंने बता दिया। अब हम बात करते हैं पॉइंट नंबर 2। देखिए दोस्तों, कुछ लोगों के पास इस तरह के भी मेरे पास मैसेजेस आए कि सर जैसे क्या है कि अब तो ठंड का मौसम आने वाला है, ठीक है, आने वाला क्या अब तो आ ही गया है, और फिलहाल जब तक उम्मीद है कि जब तक आप लोगों की टाइपिंग का एग्जाम यूपीपीसीएल कंडक्ट कराएगा तब तक तो कुछ ज्यादा ही ठंड बढ़ जानी है, ठीक है। तो उसमें क्या है कि जो लोग आप लोग टाइप कर रहे हो, कह रहे हो कि भाई ठंड की वजह से हमारी उंगलियों में भी काफी ज्यादा प्रॉब्लम आएगी, तो देखिए दोस्तों क्या है कि जब भी आप लोगों को इस तरह का अगर मौसम मिले, वहां पर एग्जाम के टाइम की भी अगर बात कर दें, अगर इस तरह का कभी कुछ भी चीज होता है या फिर आप लोग टाइपिंग करने बैठते ही हो, तो आप लोगों की जो दोनों हाथ है इनको आपस में आप ऐसे रब कर सकते हो, ठीक है। इस तरह से जब आप रब करते हो तो ये क्या है कि थोड़ी सी आपके हाथ में गर्मी आती है और उंगलियां आप लोगों की फ्रीली आप लोगों की चलने लगती हैं। चलिए ये तो गई पॉइंट नंबर 2। और इसी के साथ साथ एक और पॉइंट है जो इससे काफी ज्यादा मिलता जुलता है इसी पॉइंट से। जैसे क्या है कि जैसे कुछ लोगों का कहना है कि सर जब हम टाइपिंग स्टार्ट करते हैं, यानी अगर दिन में हम लोग पहली बार अगर बैठे टाइपिंग करने, तो उसमें क्या है कि पहली जो हम लोग पहला पैरा करते हैं या सेकंड पैरा करते हैं उसमें हम लोग की स्पीड काफी स्लो जाती है, और कुछ देर करने के बाद हम लोग की स्पीड जो है वो बढ़ जाती है, और हम लोग जब एग्जाम में हम लोग वहां पहुंचेंगे तो हम लोग को तो वहां डायरेक्ट टाइपिंग दिया जाएगा और हम लोग को वहां पर प्रैक्टिस करने को नहीं मिलेगा। तो जी नहीं दोस्तों, जो भी आप लोग इस तरह की चीजें सोच रहे हो ऐसा बिल्कुल नहीं है, क्योंकि जब आप लोग वहां एग्जाम में पहुंचने वाले हो तो वहां क्या है कि आप लोग जब टाइपिंग करना स्टार्ट करने वाले रहोगे उसके पहले आप लोगों को जो कीबोर्ड है उससे फेमिलियर होने के लिए थोड़ा टाइम जरूर मिलता है। हर जगह टाइपिंग में ये मिलता ही है अप्रोक्सीमेट, ठीक है। फिलहाल अगर ये मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है ये चीज तो 6 तारीख को बिल्कुल क्लियर ही मैं कर दूंगा, क्योंकि वहां जो लोगों से मैं मिलने वाला हूँ सिटी लॉ कॉलेज में, वहां ये चीज पता चल जाएगी। लेकिन अप्रोक्सीमेट जहां तक हमको पता है कि ये सारी चीजें मिलती हैं, ठीक है। टाइपिंग के पहले आप लोगों को कीबोर्ड से फेमिलियर होने के लिए कुछ टाइम वहां मिलता है, ठीक है। वहां पर क्या है कि नोटपैड या इस तरह का कोई भी चीज आपको ओपन करके दे देंगे जिसपे आप लोग बैठ करके थोड़ी देर आप लोग टाइपिंग कर सकते हो, ठीक है। तो अगर आप लोग टाइपिंग टेस्ट के पहले अगर थोड़ा सा टाइम मिल जाता है तो उम्मीद है कि आप लोगों की टाइपिंग अच्छी होगी। फिलहाल जिसकी भी इस तरह की प्रॉब्लम आ रही है उसके लिए मैं बता दूं कि ये नेचुरल चीजें हैं, ठीक है। ये सबके साथ इस तरह की प्रॉब्लम होती है। अगर इस तरह की प्रॉब्लम आपके भी साथ हो रही है तो आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है इसमें, ठीक है। और वहां पर आप लोगों को कीबोर्ड में वहां पे जो आप लोगों का टाइपिंग सेंटर रहेगा वहां पे आप लोगों को इस चीज की छूट दी जाएगी कि आप लोग थोड़ी देर तक पहले टाइपिंग कर लीजिए, ठीक है। तो दोस्तों ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे जो मैंने आप लोगों को आज बताए। और फिलहाल अगर और उसके बाद भी अगर आप लोगों को कोई प्रॉब्लम रह जाती है तो कमेंट बॉक्स आप लोगों का है, वहां कमेंट करिए। मैं वहां जो भी आप लोगों की इस तरह की दिक्कतें होंगी उसको मैं आप लोगों को यहाँ सॉल्व बिल्कुल कराऊंगा। तो दोस्तों मिलते हैं हम लोग अपने अगली वीडियो यानी लखनऊ में मिलते हैं, वहां से लाइव मिलेंगे हम लोग सीधे। तो तब तक के लिए दोस्तों अपनी जम करके प्रैक्टिस करते रहिए। कोई भी प्रॉब्लम होती है तो उस चीज को कमेंट करिए। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।